मोहिनी की रसोई में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दिवाली के जाते से ही सर्दी ना स्टार्ट हो जाती है और सर्दियाँ तो हम सबको ही बहुत पसंद होती है। जैसे ही सर्दी आती है वैसे ही हम सबके घरों में सर्दी जुकाम खांसी ये ना एक वायरल फीवर की तरह फैल जाता है। हर घर में बच्चा हो या बड़ा हो इन बीमारियों से ना ग्रस्त रहता है। हम मार्केट की इतनी महंगी महंगी दवाई खाकर इतने तंग आ गए हैं कि उसका इफेक्ट ना हमारी बॉडी पर दिखने लगा है। तो इसी के चलते मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ घर का नुस्खा जो इतना हेल्दी है और इससे आपकी बॉडी पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। इस नुस्खे को आप बच्चों पर भी ट्राई कर सकती हैं और बड़ों पर भी। ये खाने में मीठा है तो बच्चे इसको खाने के लिए बिल्कुल भी मुंह नहीं बनाएंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज की ये हेल्दी सी मज़ेदार वीडियो। अगर पसंद आए तो एक लाइक करना बिल्कुल ना भूलना। खांसी जुकाम का असरदार नुस्खा बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए कुछ गरम मसाले। मैं गरम मसाले कुछ इस तरह से मसालदानी में स्टोर करके रखती हूँ। जब भी मुझे ज़रूरत होती है मुझे आसानी से सारे मसाले एक जगह मिल जाते हैं। तो आप भी ऐसी मसालदानी अपने गरम मसालों की बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने ली है 10 लौंग। याद रखें लौंग आपको फूल वाली लेनी है, जो ऊपर लौंग के फूल होता है ना आपको वो लौंग लेनी है। मैं यहाँ पर ले रही हूँ 10 लौंग। इस नुस्खे को मैं 3 चम्मच बना रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसको स्टोर कर सकते हैं या फिर आप इसको फ्रेश ताज़ा बनाएं, वो ज़्यादा इफ़ेक्ट करेगा। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ 20 काली मिर्ची। आपको लौंग 10 रखनी है और 20 काली मिर्ची रखनी है। अगर आपको इससे क्वांटिटी कम बनानी है तो आप इनकी क्वांटिटी कम कर सकते हैं। बिल्कुल कम आंच पर 1 से 2 मिनट के लिए आपको इन दोनों को ना भूनना है। याद रखें हमें मसालों को जलाना नहीं है, बस थोड़ा सा ना भूनना है। जब ये भुन जाएंगे ना तो एक ना अच्छी सी भींगी खुशबू आने लगेगी। जब वो खुशबू आने लगे तो आपको गैस बंद कर देनी है और इनको ठंडा होने के लिए छोड़ना है। देखिए लौंग भुनने के बाद कुछ इस तरह से दिखने लगेगी। जब ये भुन जाएगी ना तो ये थोड़ी सी गुलाबी टाइप से दिखने लगेगी और ये मोटी हो जाएगी। तो समझ जाना आपकी लौंग और काली मिर्ची अच्छे से भुन गई हैं। अब हम क्या करेंगे, इनको ना ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। गरम इनको हम बिल्कुल नहीं पीसेंगे क्योंकि इनका पाउडर गरम में अच्छे से नहीं बनेगा। जब तक हमारी लौंग ठंडी हो रही है हम क्या करेंगे, अदरक को ना भून लेंगे। भुना हुआ अदरक खांसी के लिए ज़्यादा इफेक्ट करता है। तो आप कुछ इस तरह से अदरक को भून सकते हैं या फिर अगर आपके पास जाली है तो आप जाली के ऊपर भी रख के भून सकते हैं। मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से चमीटे की सहायता से पलट पलट कर अपने अदरक को अच्छे से भून लेंगे। गैस को हमें कम ही रखना है। 1 से 1.5 मिनट लगी होंगी मुझे इस तरह से अदरक को भूनने में। अदरक भी हमारा अच्छे से भुन गया है। इसको हम ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। जब तक देखिए हमारी लौंग भी अच्छे से ठंडी हो गई है। हमें चाहिए ऐसा कुछ खलबत्ता जिसमें आप चाय बनाने में अदरक कूटते हैं, आप उसका यूज कर सकते हैं। हमारी जो लौंग ठंडी हुई है उनको हम खलबत्ते की सहायता से एक बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लेंगे। पाउडर फॉर्म में बन जाएगा। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप मिक्सी का भी यूज कर सकते हैं। हम यहाँ पर 2 से 3 चम्मच बना रहे हैं तो इसको हम खलबत्ते में ही कूटेंगे। बिल्कुल बारीक पाउडर बन गया है। देखिए आप इस पाउडर को स्टोर कर सकते हैं। इसमें जो हम लिक्विड इंग्रेडिएंट ऐड करने वाले हैं वो आप ऐड ना करें। इसी पाउडर को आप किसी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रखें, ये खराब नहीं होगा। हमारा अदरक भी देखिए अच्छे से ठंडा हो गया है। हम क्या करेंगे, चक्कू की सहायता से इसको अच्छे से छील लेंगे। भुना हुआ अदरक काफ़ी जल्दी छिल जाता है। हमारा देखिए अदरक भी अच्छे से छिल गया है। अब हमें क्या चाहिए, ग्रेटर चाहिए। जो बिल्कुल बारीक वाला ग्रेटर आता है ना, आप उसका यूज करें। उससे अदरक का रस काफ़ी अच्छी मात्रा में निकलता है और जल्दी निकल आता है। हम पूरे अदरक को बिल्कुल बारीक बारीक ग्रेट कर लेंगे
और सारा अदरक हमारा अच्छे से ग्रेट हो गया है। अदरक के ऊपर का ये जो पार्ट निकला है ना, आप इसको बिल्कुल ना फेंकें। आप जब चाय बनाए ना उसमें इसका यूज कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा ग्रेट किया हुआ अदरक है ना, उसको या तो आप कपड़े की सहायता से इसका रस निकाल लें, या फिर आप इसको हाथों से ही ऐसे प्रेस करेंगे तो उससे इसका रस निकल आएगा। तो मैं यहाँ पर कुछ इसी तरह से रस निकाल रही हूँ। हमें 1 चम्मच अदरक का रस चाहिए, तो उतना हमारा रस काफ़ी निकल आया है। तो निकला हुआ अदरक के रस को हम साइड में रख देंगे, और ये जो ऊपर का हिस्सा निकला है ना, उसको आप चाय में यूज करें, ये बिल्कुल भी ना फेंकें। चलिए अब हम बनाते हैं अपनी खांसी जुकाम की होममेड रेमेडी। ये है हमारा 1 चम्मच पाउडर, जो हमने लौंग और काली मिर्ची का बनाया था, वो हमारा पाउडर 1 चम्मच है। तो इसी के अकॉर्डिंग हम अपनी सारी चीज़ें लेंगे। हम ले रहे हैं यहाँ पर चुटकी पर हल्दी। ये कस्तूरी हल्दी है, ये खांसी में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करती है। ये आपको आसानी से कोई भी ग्रोसरी शॉप पर मिल जाएगी। अगर आपके पास ये हल्दी नहीं है तो आप घर में जो नॉर्मल हल्दी का यूज करते हैं आप वो ले सकते हैं। 1 चम्मच मैंने लिया है अदरक का रस, और 1.5 चम्मच मैं ले रही हूँ इसमें हनी। हनी खांसी में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है। आपको अगर सूखी खांसी हो रही है और उस टाइम आपके पास ना तो दवाई है, ना घर में कोई मेंबर है जो आपके लिए दवाई ला सके, तो आप क्या करें, 1 चम्मच शहद को गर्म पानी से ले लें। आपकी खांसी चुटकियों में गायब हो जाएगी। सच में आप ये नुस्खा आजमा के देख सकते हैं। सारी चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिला देंगे, और देखिए हमारा होममेड घर का नुस्खा सर्दी जुकाम के लिए बिल्कुल रेडी है। इसको ना तो बनाने में टाइम लगता है और ना ही कोई झंझट है। सारा सामान हमारे घर पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। इसको आप बच्चों को भी खिला सकते हैं, बड़ों को भी खिला सकते हैं। खाना कैसे है वो मैं आपको बताती हूँ। आपको लेना है, अगर आप बड़े बच्चों को दे रहे हैं तो आप इसको आधा चम्मच बच्चों को देकर आधे घंटे तक बिल्कुल भी पानी नहीं देना है। और अगर आप 3 से 4 साल के बच्चों को दे रहे हैं तो चौथाई चम्मच आपको देना है, और इसके बाद आपको पानी बिल्कुल नहीं पिलाना है। और अगर आप बड़े लोगों को दे रहे हैं तो आप इसको 1 चम्मच बड़े लोगों को खिलाइए, पानी बिल्कुल भी ना दीजिए आधा 1 घंटे तक। ये नुस्खा इतना काम करेगा कि आप हर बार इसी नुस्खे को आजमाएंगे, मार्केट की दवाई लेना बिल्कुल भूल जाएंगे। ये मैं इतने दावे के साथ इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि पिछले दिनों से मुझे भी सर्दी जुकाम खांसी बुखार सब कुछ हो रहा था, और मैं भी मार्केट की दवाइयाँ खाकर बहुत परेशान हो गई थी। तब मेरी मम्मा ने मुझे ये नुस्खा बताया, और वाकई में ये नुस्खा काम करता है। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो या थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो मिलते हैं हम ऐसी ही एक और मज़ेदार सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।